भाई आज हमारे पास टाटा एस गोल्ड सीएनजी आई। ग्राहक की शिकायत थी, गाड़ी में पिकअप बिल्कुल नहीं है। सबसे पहले हमने टेस्ट ड्राइव की, सच में गाड़ी बहुत सुस्त चल रही थी। फिर जो देखा वो चौंकाने वाला था। इंजन का सिलेंसर इतना ज्यादा गर्म हो चुका था कि लाल हो गया था। हमने तुरंत गाड़ी बंद करवाई क्योंकि ये बहुत खतरनाक स्थिति होती है। सिलेंडर मिसफायर की समस्या थी। मिसफायर की वजह से सही फ्यूल बर्न नहीं हो रहा था और इसी कारण गाड़ी का पिकअप खत्म हो गया था। फिर हमने मिसफायर की जड़ तक जाकर उसे ठीक किया और गाड़ी फिर से स्मूथ चलने लगी।